3, 4. अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। सो वेलकम टू माय लिटिल दुनिया, वेलकम टू अनदर व्लॉग। सो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। ये आज देख सकते हैं आप मुस्तफ़ा की एक्टिविटी। आज जुम्मे का दिन है तो मैंने इसे जो है वो कुर्ता शलवार पहनाया है। तो कुर्ता शलवार तो आपको पता है कि हल्का होता है, तो बच्चों के लिए तो फिर ये कि उन्हें इनर में कुछ पहनाना होता है, तो इसलिए फिर मैंने अंदर से इसे पहले कुछ पहनाया लाइक हाईनी के और ट्राउज़र, देन उसके ऊपर से जो है मैंने इसे कुर्ता शलवार पहनाया है। और अभी जो है ये अपनी दादी के कमरे से आ रहे हैं, वहाँ ये पोएम्स देख रहे थे। आजकल तो आपको पता है कि बच्चे इसके बगैर रह ही नहीं सकते। मैं तो फिर भी कम दिखाती हूँ, क्योंकि मैं मतलब जब इसे खाना खाना होता है जब भी दिखाती हूँ, वैसे तो अवॉइड ही करती हूँ, क्योंकि फिर आपको पता है कि फिर ये भी ज़्यादा देखना जो है वो सेहत के लिए जो है बाइस मुज़र है। तो जुम्मे का दिन है और आप लोग भी अपनी अपनी तैयारियों में मसरूफ़ होंगे जुम्मे की नमाज़ के लिए, और बहुत ही मुबारक दिन है। और मेरी आप लोगों से दुआ है, मेरी दुआ है आप लोगों के लिए कि आप लोग भी अपने घर में खुश व खुर्रम रहें, अपनी फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ। अल्लाह ताला आप लोगों को जो है वो सेहत और तंदुरुस्ती दे और आपकी जो है वो परेशानियों को दूर फरमाए। सो आप लोग भी जो है वो हमारे लिए दुआ करें कि जो है हमारी तमाम टेंशन है, तमाम परेशानियां दूर हो जाएं। सो आप देख सकते हैं मुस्तफ़ा वही अपने फेवरेट मोड में जो है वो अपनी ये इसकी मैं लेकर आई थी, टाइम हो गया से भी लाए हुए, तो ये इसका जो है इन्होंने सर अलग कर दिया। तो अब हम लोग इसे जो है वो सरकटे के नाम से पुकारते हैं। सरकटा मुस्तफ़ा, ये देखें आपका सरकटा कहाँ जा रहा है। मुस्तफ़ा ये देखें, लुक, वाह, वो देखें कहाँ चले गया। गो देयर, वाओ। मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा लुक एट मी, से हाय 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 कर दो। अच्छा हाय कर दो, जल्दी से हाय कर दो मम्मा को। तो जनाब आज जो है वो थोड़ी गर्मी भी हो रही है, तो हमने जो है वो फ़ैन ऑन किया हुआ है गर्मी की वजह से। तो बस मौसम इसी तरह से अब चेंज होता रहेगा और बहुत जल्दी जो है वो गर्मियाँ आ जाएंगी। तो अभी जो है वो मैं जो है फ़्रेश हो चुकी हूँ, वज़ू कर लिया है मैंने, और अब मैं जो है वो सूरह कहफ़ पढ़ने जा रही हूँ, क्योंकि सूरह कहफ़ जो है वो बहुत ज़्यादा जो है सवाब वाली सूरह है, क्योंकि जुम्मे के दिन पढ़ना इसे जो है वो बहुत अफजल है। सो मैं जो है वो कुरान मजीद पढ़ने जा रही हूँ, उसके बाद फिर मैं खाने का देखूँगी। आज जो है वो मैंने बिरयानी बनाई है, तो बिरयानी का तमाम मसाला तैयार कर लिया है, बस चावल जो है वो बॉईल करने हैं। तो 2 घंटे का टाइम होता है, तो इसलिए मैंने कहा इस टाइम पीरियड में मैं जो है वो नमाज़ पढ़ लूँ, कुरान पढ़ लूँ, सब कुछ करके देन फिर जो है वो मैं किचन की तरफ मूव करूँगी। तो उसके बाद फिर मैं बताती हूँ कि आप लोगों को कि मैंने क्या किया और मुस्तफ़ा ने क्या किया। तो मिलते हैं नेक्स्ट पीरियड में। चूँकि मैंने जो है वो कुरान मजीद हिफ्ज़ भी किया हुआ है, तो इस तरह से मुस्तफ़ा की मदर जो है वो हाफिज़ कुरान भी है, और मैंने 7 साल की उम्र में माशाल्लाह से जो है वो कंप्लीट कर लिया था। तो जब मैं पढ़ती हूँ तो तिलावत के साथ पढ़ती हूँ। चलें मैं आप लोगों को थोड़ा सा सुनाई देती हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब व लम यजअल लहू इवजा क़य्यिमन लियुनज़िरा बअसन शदीदन मिन लदुन्हु व युबश्शिरल मुमिनीना लज़ीना यअमलूना स्सॉलिहाति अन्न लहुम अजरन हसना माकिसीना फ़ीहि अबदा व युनज़िरल लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा मा लहुम बिहि मिन इल्मिन वला लिआबाइहिम कबुरत कलिमतन तख़रुजु मिन अफ़वाहिहिम इन यक़ूलूना इल्ला कज़िबा फ़लअल्लका बाक़िउन नफ़्सका अला आथारिहिम इन लम युमिनू बिहाज़ल हदीस असफ़ा इन्ना जअलना मा अलल अर्ज़ि ज़ीनतन लहा लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला व इन्ना लजाइलूना मा अलैहा जुरुज़ा अम हसिबत अन्न अस्हाबल कहफ़ि वर्रक़ीम कानू मिन आयातिना अजबा इज़ अवल फ़ित्यतु इलल कहफ़ि फ़क़ालू रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा फ़ज़रबना अला आज़ानिहिम फ़िल कहफ़ि सिनीना अददा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो जनाब इसके आगे भी मुझे पढ़ना है, लेकिन जो है वो मैं आप लोगों से मिलती हूँ नेक्स्ट पीरियड में। तो जनाब हमने जो है वो सूरह कहफ़ पढ़ ली है, और अब जो है वो अज़ान का इंतज़ार कर रही हूँ। अज़ान होती तो फिर नमाज़ अदा करके और फिर जो है हम अपनी नेक्स्ट एक्टिविटी पर बढ़ेंगे। नेक्स्ट एक्टिविटी क्या है, वही कुकिंग है और क्या है। उसके बाद फिर हम खाना खाएंगे, देन फिर सो जाएंगे, आराम करेंगे। और मुस्तफ़ा भी जो है वो सोते हैं 2 घंटे के लिए। ये मुस्तफ़ा हैं जो कि अभी बिस्किट खा रहे हैं, और अभी काफ़ी ज़्यादा रो चुके हैं, क्योंकि जो है वो इनके बाबा इनको छोड़ के चले गए कैफ़े।
और अभी ये जो है वो नीचे से घूम कर आए। नीचे इनकी जो है वो छोटी दादी रहती है, जैसे कि मैंने आपको पहले अपनी वीडियो क्लिप में बताया था। तो अभी ये जो है ये खा के एंजॉय कर रहे हैं। तो जनाब फाइनली जो है वो मैं सो के उठ गई हूँ और आप मुस्तफ़ा के जो है वो खर्राटे सुन सकते हैं। तो ज़रा सुनते हैं इनके खर्राटे। ज़्यादा नहीं करूँगी वरना ये उठ के बैठ जाएंगे। और अभी मुझे जो है वो मगरिब की नमाज़ पढ़नी है। उसके बाद फिर जो है देखते हैं कि इनको उठाते हैं और इन्हें दूध देना है, क्योंकि ये सो के उठते हैं तो फिर ये दूध पीते हैं। तो मुस्तफ़ा ने जो है वो दूध पी लिया है और मुस्तफ़ा जो है वो यहाँ आके चिपक के मम्मा से बैठे हुए हैं। इनको बहुत बुरी जो है वो खांसी हो रही है। बस यही लगा रहता है, वायरल इन्फेक्शंस और ये सब चीज़ें। ये सो के उठ गए। सबको हाय तो बोल दो। अल्लाह कैसा बच्चा है, इतना गंदा है। सब क्या बोलेंगे, देखो सब आपको देख रहे हैं। मुस्तफ़ा से हाय टू एवरीवन। हाय हाय कर दो। गुड, मेरा बच्चा अच्छा है ना, जल्दी से कर देता है ना। तो ये बादशाह सलामत जो है वो सो के उठ गए हैं और आप देख सकते हैं। और अब जो है ये खेलेंगे थोड़ा बहुत। बस यही बच्चों का लगा रहता है, सोते हैं उठते हैं, सोते उठते हैं खाते हैं। बचपन की ज़िंदगी वैसे बहुत अच्छी होती है, किसी चीज़ की कोई टेंशन नहीं है, हर तरह के फ़िक्र ख़यालात से पाक। ज़िंदगी में कोई टेंशन नहीं, खाओ पियो सो जाओ, ऐश करो ज़िंदगी। और ये ऐश के दिन इनके। अल्लाह पाक मेरे बच्चे को ऐसे ही रखे, हमेशा खुश खुर्रम सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो जो है वो आप लोगों को मिल सके। उसके अलावा मेरी वीडियो को शेयर करें, ताकि दूसरे भी जो है वो इससे लुत्फ़अंदोज़ हों। और हमारी एक्टिविटी अगर आपको कैसी लगी है, अगर नहीं भी अच्छी लगी तो भी बताइए कमेंट में, और अच्छी लगी तब भी बताइए। इसी के साथ ही नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।